दोस्तों ये है क्रिएटिव A300 होम थिएटर। तो पहले इस होम थिएटर की जो प्रॉब्लम है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए यहाँ पर इसके जो दोनों जैक हैं, ऑडियो जैक और स्पीकर जैक है, ये यहाँ से टूट गया है, जिस कारण से ये जो होम थिएटर है ये वर्क नहीं कर रहा है। और ये जो होम थिएटर है ये एडाप्टर से पर ऑपरेट होता है, जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं 11.5 वोल्ट डीसी पर ये वर्क करता है। और यहाँ पर इसमें एक आउटपुट के लिए ऑडियो जैक दिया हुआ है और इसमें राइट स्पीकर के लिए ये जो वायर है ये यहाँ पर इनबिल्ट वॉल्यूम वाला स्पीकर है, इसमें कनेक्ट है, ये वॉल्यूम के साथ स्पीकर दिया हुआ है। तो इसमें यही प्रॉब्लम है। तो इसको किस तरह से रिपेयर करेंगे आज मैं आपको यही बताऊंगा। तो इसके लिए आपको वीडियो को एंड तक देखना होगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अब देखिए दोस्तों, पहले इस होम थिएटर को मैं ऑन करके देख लेता हूँ ये ऑन है या नहीं। तो देखिए यहाँ पर हम जो 12 वोल्ट का एडेप्टर है सेटअप बॉक्स वाला वो हम यहाँ पर लगा लेते हैं। देखिए यहाँ पर मैंने इसको लगा दिया है और देखिए यहाँ पर इसमें जो पावर एलईडी है वो यहाँ पर ऑन हो गई है और जो ऑडियो भी आ रहा है देखिए, यानी कि ये जो दोनों ऑडियो के वायर है ये यहाँ पर वर्क कर रहे हैं। पावर को मैं डिस्कनेक्ट करता हूँ तो देखिए यहाँ पर जो लाइट है वो ऑफ हो जाती है। फिर से लगा लेते हैं। पहले इसका ये जो लेफ्ट वाला स्पीकर है पहले इसको हम रिपेयर कर लेते हैं। देखिए इस पिन को लगाने के लिए यहाँ पर इस तरह की जो ऑडियो जैक होती है इसका यूज मैं कर रहा हूँ इस होम थिएटर को रिपेयर करने के लिए। तो देखिए इसको मैंने पहले ही ओपन कर लिया था। अब सिंपली मुझे करना क्या है, यहाँ पर पहले यहाँ से कट कर लेता हूँ इसकी जो वायर से और इस कैप में इस वायर को डाल देते हैं पहले। देखिए इस तरह की जो ऑडियो जैक है का लिंक मैं आपको व्यू प्रोडक्ट में दे दूंगा, तो आप वहां से जाके इसको चेकआउट कर सकते हैं। फिलहाल मेरे पास इस टाइप की जो ऑडियो पिन है ये अलग से है नहीं, तो मैं ये जो पूरी ऑडियो पिन है इसी में से इसको लगाने वाला हूँ। आप चाहें तो इस तरह की जो अच्छी वाली ऑडियो जैक होती है उसका ही यूज करें जब भी आप इस तरह के स्पीकर की कोई भी पिन रिप्लेस करें। और यहाँ पर देखिए इसके जो वायर्स हैं इनको सोल्डरिंग करने से पहले यहाँ पर हमें 10 mm की जो हीटिंग ट्यूब है ये लगानी है। ये क्यों लगानी है ये भी मैं आपको आगे बताऊंगा। तो पहले हीटिंग ट्यूब को मैं का ये जो साइज है साइज के अकॉर्डिंगली मैं कट कर लेता हूँ। और पहले ये जो हीटिंग ट्यूब है कैप के अंदर डाल देते हैं यहाँ पर कुछ इस पर। देखिए ये डाल दिया है मैंने। यहाँ पर जो वायर्स हैं वायर्स के अंदर के जो तार हैं इनको निकाल देते हैं पहले। तार निकालने के बाद वायर सोल्डरिंग करने से पहले हमेशा जो स्पीकर हैं स्पीकर की टेस्टिंग करना काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ये देखिए स्पीकर ठीक है हमारा। और स्पीकर में जब भी आप इस तरह के टेस्टर से इसको चेक करेंगे साउंड है साउंड आपको सुनाई देगी। और यदि आपके पास इस तरह का कंटिन्यूटी टेस्टर नहीं है तो स्पीकर चेक करने का सबसे आसान और इजी तरीका एक और है। इस टाइप का आपको एक सेल ले लेना है यहाँ पर कोई भी, और एक वायर आपको यहाँ लगाना है और दूसरा वायर आपको यहाँ लगा के देखना है। तो जो स्पीकर में जो साउंड आती है देखिए, मैं जैसा कि यहाँ पर जो माइक के थ्रू मैं आपको जो साउंड है वो टेस्ट करा देता हूँ। तो जो सेल है सेल के थ्रू भी आप जो स्पीकर है स्पीकर को यहाँ पर टेस्ट कर सकते हैं आपका स्पीकर ठीक है या नहीं। और सेल की हेल्प से ही जो स्पीकर के पॉजिटिव और नेगेटिव है वो भी आप पता कर सकते हैं। वो मैं आपको किसी नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा किस तरह से स्पीकर का पॉजिटिव और नेगेटिव चेक करते हैं। देखिए अभी जो वायर है वायर पर सोल्डरिंग लगा लेते हैं पहले। और जो माइनस तार है इस कैप का जो ग्राउंड वाला कैप है इस पर सोल्डरिंग कर देना है। देखिए इस तरह से ये जो कैप है इसको मैंने लगा दिया है। अब वापस इस कैप को यहाँ पर हमें इसमें डालना होगा। देखिए इस तरह से इसको डाल दिया है मैंने। और इसके बाद जो हीटिंग ट्यूब है इस हीटिंग ट्यूब को वापस इस कैप के ऊपर चढ़ा देना है हमें इस प्रकार से। तो देखिए इस हीटिंग ट्यूब को मैंने इस कैप के ऊपर पूरा चढ़ा दिया है। अब हमें सिंपली करना क्या है, यहाँ पर हीट देना है कुछ इस तरह से ताकि ये जो कैप है ये बाद में स्लीपी होकर निकले नहीं। देखिए अब यहाँ देखिए ये जो ऑडियो पेन है इसको मैंने पहले जैसे बना दिया है। अब जो होम थिएटर है इसकी ऑडियो जैक में लगा के देख लेते हैं। ये देखिए यहाँ पर काफ़ी परफेक्टली ये जो पिन है ये यहाँ पर आ रही है। इसको फिलहाल साइड में रखते हैं। जो स्पीकर का काम है ये कंप्लीट हमने कर दिया है। अब देखिए ये जो राइट वाला स्पीकर है, अब राइट वाले स्पीकर में ही यहाँ पर सारा इसमें सिस्टम दिया हुआ है। देखिए क्योंकि इसमें वॉल्यूम भी इनबिल्ट है। तो अब हमें इसको किस तरह से रिपेयर करना है वो आप यहाँ पर ध्यान से समझ लीजिए। पहले यहाँ देखिए वायर को कट करने से पहले ये जो ऑडियो वाली जैक है को हम यहाँ पर रिमूव कर लेते हैं ताकि हमें आगे कोई प्रॉब्लम ना आए इसकी वायरिंग करने में और मैं आपको ठीक से समझा सकूं। देखिए यहाँ पर सारे वायर्स को मैं निकाल कर डिसोल्ड कर देता हूँ।
देखिए यहाँ पर कुछ इस तरह से सारे वायर को हमें निकालना है पहले। तो यहाँ पर जो वायर है पहले इनको डिसोल्ड करूँगा मैं। देखिए सारे वायर को मैंने डिसोल्ड कर दिया है कुछ इस प्रकार से। अब ये जो ऑडियो पेन है, इस ऑडियो पेन में जो वायरिंग है वो किस तरह से करेंगे वो आप यहाँ पर पहले ध्यान से समझ लीजिए। देखिए ये जो ऑडियो जैक है, इस ऑडियो जैक में ये दोनों जो मेन पॉइंट होते हैं इसके मिडिल वाले, ये लेफ्ट और राइट होते हैं। और ये वाला जो पॉइंट होता है इसमें, ये बड़ा वाला, ये पूरा ग्राउंड होता है। तो ग्राउंड का तार हमें यहाँ पर लगाना है। और अब देखिए जो वायर हैं उनमें किस तरह से आप पहचानेंगे वो भी मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर इसका जो कैप है ये मैं निकाल देता हूँ पहले, ताकि ये जो कैप है हम उस वायर में डाल सकें। इस वायर को हम इस कैप में डाल देते हैं पहले। इसको हमने डाल दिया है। इस पर भी हम जो हीटिंग ट्यूब है वो लगा देते हैं। देखिए इसको भी लगा देते हैं, इस हीटिंग ट्यूब को भी। ये देखिए ये भी मैंने डाल दिया है। अब यहाँ पर मेनली जो वायरिंग है वो हमें करना है, और वायरिंग को करने से पहले इसकी वायरिंग समझना काफ़ी इम्पोर्टेंट है। तो यहाँ पर जो दोनों तार हैं इनको मैं निकाल देता हूँ इस वायर के अंदर से। तो यहाँ पर जो दोनों तार हैं ये हमने निकाल दिए हैं। अब देखिए इसमें टोटल आपको 4 तार दिखाई देंगे। देखिए मैं इसकी जो ग्राउंड के तार हैं इनको अलग कर देता हूँ। अब यहाँ देखिए इसमें टोटल आपको 4 वायर दिखाई देंगे। तो देखिए दोनों स्पीकर के यहाँ पर लेफ्ट और राइट होते हैं। राइट, इन दोनों में से आप किसी को भी लेफ्ट या राइट में लगा सकते हैं। और ये जो दोनों जो अर्थिंग के आप तार देख रहे हैं ये दोनों आपको हमेशा कॉमन रखना है। तो देखिए इनको कॉमनली इस तरह से कर देना है। ये जो दोनों तार हैं इनको मैं कर देता हूँ कॉमन। ये अब हो गया एक तार। और हमारी जो ऑडियो जैक है इसमें भी 3 पॉइंट दिए हुए होते हैं। ये देखिए अब हमारे यहाँ पर जो वायर है इसमें भी 3 वायर यहाँ पर निकल कर आ गए हैं। देखिए ये वाला जो तार है ये वाला, ये इसके ग्राउंड पर लगाना है। और बचे हमारे ये वाले जो दोनों तार, वो दोनों तार आप लेफ्ट राइट में इस तरह से लगाएंगे। किसी पर भी लगा सकते हैं, ऊपर या नीचे। चलिए हम लगा देते हैं पहले इन वायरों को। तो यहाँ पर मैं इसको कट कर लेता हूँ पहले। देखिए तीनों वायर पर सोल्डरिंग लगा लिया। अब जो वायरिंग है वो किस तरह से करेंगे वो आप समझ लीजिए। पहले ये जो ग्राउंड वाला तार है, ग्राउंड वाले तार को मैं सोल्डरिंग कर देता हूँ। ये मैंने काफ़ी अच्छे से सोल्डरिंग कर दिया है। अब ऐसे ही हमें ये जो बचे लेफ्ट और राइट वाले जो तार हैं इन्हें भी सोल्डरिंग करना है। चलिए कर देते हैं। यहाँ देखिए आप, ये देखिए दोस्तों, अब यहाँ पर जो दोनों तार हैं ये हमने मिडिल वाले फर्स्ट और सेकंड वाला पॉइंट है इस पर सोल्डरिंग कर दिए हैं। और जो ग्राउंड का तार है वो हमने ग्राउंड वाले पॉइंट पर, यानी कि इसका ये जो लास्ट वाला पॉइंट है इस पर कनेक्ट कर दिया है। चलिए इस कैप को पहले वापस मैं फिट कर देता हूँ। देखिए इसको मैंने फिट कर दिया है। अब वापस हमें ये जो हीटिंग ट्यूब है, हीटिंग ट्यूब को यहाँ पर चढ़ा देना है कैप के ऊपर। देखिए इस प्रकार से। और यहाँ पर जो हीटिंग है, हीटिंग हमको यहाँ पर दे देनी है इस प्रकार से। तो ये जो पिन है ये भी हमने देखिए कंप्लीट कर दी है। और ये जो पिन है ये वाली भी हमने पहले जैसी बना दी है यहाँ पर इस पिन को। अब बारी है इस होम थिएटर के टेस्टिंग की। तो जो स्पीकर्स हैं वो मैं पहले ठीक से रख लेता हूँ, और पहले इसको पावर से कनेक्ट कर लेता हूँ मैं। देखिए पावर कनेक्ट कर दिया है। और यहाँ पर जो इसका स्पीकर है इसमें ग्रीन एलईडी ऑन हो गई है। ये देखिए आप, जैसा कि यहाँ पर क्लियर हो सके। देखिए यहाँ पर जो ऑडियो है वो आने लगा है, ये देखिए। और अब मैं अपने फ़ोन से इसको कनेक्ट कर लेता हूँ। देखिए इसको कनेक्ट कर लिया है। अब यहाँ पर जो साउंड है, साउंड प्ले कर लेते हैं हम, वॉल्यूम बढ़ा लेते हैं। देखिए, और अब यहाँ पर जो वॉल्यूम है वो यहाँ से देखिए, इसका जो बेस है बेस बढ़ा के देख लेता हूँ मैं। देखिए बेस काफ़ी अच्छे से यहाँ पर वर्क करने लगा है। अब इसका ये वाला जो स्पीकर है राइट वाला, इसको हम देख लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए इसका जो वॉल्यूम है, वॉल्यूम भी काफ़ी दिक्कत कर रहा है। मुझे लगता है कहीं लूजिंग है, जिस कारण से इसमें प्रॉपर साउंड नहीं आ रही है। काफ़ी हल्की साउंड आ रही है, सुनिए आप यहाँ पर। तो इसको भी मैं ओपन करके देख लेता हूँ। और उससे पहले मैं यहाँ पर इसका जो वॉल्यूम है, वॉल्यूम को यहाँ पर घुमा के देख लेता हूँ। देखिए टर्निंग ऑफ भी हो रहा है। तो देखिए इसमें लूजिंग यहाँ से भी आ रही है। ये देखिए, हो सकता है कि इसका जो वायर है वो यहाँ से प्रॉब्लम कर रहा हो। चलिए इसको भी हम यहाँ पर सॉल्व कर लेते हैं। अब इस स्पीकर को पहले मैं ओपन कर लेता हूँ, क्योंकि स्पीकर में भी प्रॉब्लम आ रही है साउंड को लेके।
देखिए इसका पूरा सिस्टम यहाँ पर दिया हुआ है और इसको मैं पहले पूरा ओपन कर लेता हूँ यहाँ से। तो देखिए मैंने इसको पूरा ओपन कर लिया है और इसका जो वॉल्यूम वाला सेक्शन है इसमें यहाँ से भी प्रॉब्लम आ रही है। तो यहाँ पर देखिए फिर से जो पावर है, पावर को मैं कनेक्ट कर देता हूँ। देखिए पावर को हमने कनेक्ट कर दिया है। मैं आपको लाइट ऑफ करके दिखा देता हूँ। देखिए अभी इसमें ग्रीन एलईडी ऑन हो रही है, बट यहाँ पर देखिए लूजिंग के कारण ये जो होम थिएटर है ये प्रॉपर वर्क नहीं कर पा रहा है। ये देखिए तो लूजिंग के कारण इसमें जो ऑडियो है, ऑडियो यहाँ पर कट हो रहा है। ऑडियो को प्ले कर लेते हैं। देखिए ये देखिए लाइट भी यहाँ से बंद हो रही है। ये देखिए आप। अब हमें इस प्रॉब्लम को किस तरह से फिक्स करना है वो आप थोड़ा ध्यान से समझ लीजिए। देखिए यहाँ से इसकी जो सारी वायरिंग है को निकालने के बाद मैं यहाँ से इसकी जो वायरिंग है वो कट करने के बाद दोबारा से मुझे करनी होगी। और पहले इसकी वायरिंग को फिर से करने के लिए यहाँ पर जो स्पीकर के तार हैं इनको पहले डिसोल्ड करना होगा, क्योंकि तार काफ़ी छोटे दिए हुए हैं इसमें। ये देखिए स्पीकर के तार को डिसोल्ड कर लिया है। अब इस पीसीबी के ये जो वायर हैं ये सारे वायर हमको यहाँ से निकालना है। देखिए इसमें जो ग्लू है वो ग्लू को मुझे रिमूव करके जो वायर हैं वो यहाँ से निकालने होंगे। चलिए निकाल लेता हूँ मैं। अब देखिए दोस्तों इसका ये जो वॉल्यूम वाला जो सिस्टम है ये मैंने पूरा ओपन कर लिया है और यहाँ देखिए इसमें कुछ वायर यहाँ से कटे भी हुए हैं अंदर, जिस कारण से इसका जो ऑडियो है वो भी प्रॉब्लम कर रहा है और साथ में ये जो होम थिएटर है ये पावर ऑफ भी हो रहा है। तो अब हमें इसमें करना क्या है, यहाँ से हमें सिंपली ये जो वायर है इनको कट कर दोबारा से इसमें सोल्डरिंग करना है। देखिए यहाँ पर मैं सारी वायरिंग आपको निकाल के दिखा देता हूँ। देखिए इस तरह से इसमें वायरिंग हमको करनी है। तो ये वायरिंग हम कर देते हैं यहाँ पर। तो पहले इसको यहीं से हम कट कर देते हैं। देखिए इसका जो वायर है, क्योंकि वायर यहीं से प्रॉब्लम कर रहा है, इसका जो वायर है ये लगा देता हूँ, यहाँ सोल्डरिंग कर देता हूँ पहले जैसा। देखिए इसमें कलर कोड है तो हमें इसी के अकॉर्डिंग यहाँ पर करना होगा इसको। देखिए यहाँ पर भी हमें सेम प्रोसीजर फॉलो करना है जैसा कि हमने उस जैक के दौरान किया हुआ था। जो ग्राउंड वाला तार है इसको कॉमन करना है और बचे इसके ये जो लेफ्ट राइट वाले तार हैं इनको उस पीसीबी पर सोल्डरिंग करना है। देखिए दोस्तों यहाँ पर इसकी जो वायरिंग है ये मैंने कर दी है, कटे हुए वायर को मैंने निकाल दिया है और अब इसकी पहले जो फिटिंग है वो हम कर देते हैं। देखिए एक बार और इसकी जो वायरिंग है वो आप यहाँ समझ लीजिए। ये देखिए किस तरह से इसकी जो वायरिंग है वो की हुई है। और इसको फिट करने से पहले मैं यहाँ पर एक चीज और आपको समझा देता हूँ। इसका जो वॉल्यूम है, वॉल्यूम का जो ऊपर का कैप है ये भी इसमें नहीं है, तो इसमें भी हम तरह का जो कैप है ये लगाएंगे। और ये जो कैप है ये कहाँ से मिला मुझे, जो हमारी पुरानी ओल्ड डीवीडीज पहले चलती थी उनके पैनल में इस तरह के वॉल्यूम लगे होते हैं। उस वॉल्यूम का कैप मैंने निकाला है काफी पुरानी डीवीडी में से, तो मैं इस वॉल्यूम को यहाँ पर लगा देता हूँ। देखिए ये जो वॉल्यूम है ये इसमें फिक्स नहीं आ रहा है, तो इसके लिए मुझे क्या करना होगा, यहाँ पर इसका जो वॉल्यूम वाला होल है इसको थोड़ा मुझे बड़ा करना होगा ताकि ये जो वॉल्यूम है इसमें इजीली आ सके। चलिए हम कर देते हैं यहाँ पर। देखिए दोस्तों यहाँ पर राइट वाला जो स्पीकर था ये हमने कंप्लीट कर दिया है और यहाँ पर देखिए जो वॉल्यूम है ये भी मैंने लगा दिया है काफी अच्छे से और इसकी जो वायरिंग है वो कट करके हमने फिक्स कर दी है। ये वाली जो जैक थी ये तो मैंने लगा ही दी थी और साथ में इसकी स्पीकर वाली जैक थी ये भी हमने लगा दी है। ये जो होम थिएटर था इसकी हम टेस्टिंग कर लेते हैं। पहले इसको पावर से हम कनेक्ट कर लेते हैं। तो पावर से मैंने इसको कनेक्ट कर लिया है। अब देख लेते हैं, यहाँ देखिए जो एलईडी है वो यहाँ पर ग्लो हो गई है, यानी कि जो होम थिएटर है वो ऑन हो गया है। पर इसको कनेक्ट कर लेता हूँ फोन से। देखिए साउंड को प्ले कर लिया है। देखिए अब जो साउंड है वो काफ़ी अच्छे से यहाँ पर वर्क कर रहा है। अब देखिए दोस्तों ये वाला जो स्पीकर है इसको मैं कनेक्ट कर लेता हूँ। देखिए इसकी जो जैक है ये लगा देता हूँ। अब देखिए यहाँ पर जो बूफर है वो भी अच्छे से वर्क कर रहा है। मैं देखिए यहाँ पर सारी टेस्टिंग आपको दिखा देता हूँ। जो वॉल्यूम है ये भी हम कम ज़्यादा करके देख लेते हैं। देखिए अब ये जो होम थिएटर है ये काफ़ी अच्छे से वर्क करने लगा है। इसकी जो वर्किंग कंडीशन है वो ऑलमोस्ट गुड हो गई है यहाँ पर। साथ में जब मैंने इसको ओपन किया हुआ था ये वाला जो स्पीकर था तो यहाँ पर इसका जो वॉल्यूम है वो भी प्रॉब्लम कर रहा था, तो उस वॉल्यूम को हमने ओपन करके पेट्रोल से काफ़ी अच्छे से क्लीन कर दिया है, जिससे कि जो खरखराहट है अब वो यहाँ पर बिल्कुल भी नहीं आ रही है। एकदम शार्प साउंड इसमें सुनाई दे रहा है। तो इस तरह से ये जो क्रिएटिव का A300 होम थिएटर था, इस 300 होम थिएटर को हमने इजीली रिपेयर कर दिया है। यदि आपके होम थिएटर की जो ऑडियो जैक्स हैं वो ख़राब हो जाएं तो आप इस तरह से इसको रिपेयर कर सकते हैं। ये जो जैक्स हैं इन जैक्स का जो लिंक है वो मैं व्यू प्रोडक्ट में डाल दूंगा, तो आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी इन प्रोडक्ट को बाय करने में।
तो मैं उम्मीद करता हूँ मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। रिपेयरिंग से रिलेटेड ऐसी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर करें। तो मैं मिलता हूँ आपसे किसी और वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।